Hello guys, welcome back to your own channel that is Smart English Learning with Sushma Rohal. In this video, I will teach you class 8, unit 3rd, chapter 1st, that is What Makes Me Indian. This is written by Ruskin Bond and this one is part 1 of the video. If you would like to watch question answers with full back exercise and each and every question's answer, then you should watch its second part also, which I will made just after this part video. And here you will come to know line-to-line explanation of the chapter. This is Ratna Sagar publication book. Okay, and if you would like to watch my rest of the videos, subscribe the channel, go to the playlist, and you can select a playlist of writing section, grammar or literature part, whatever you want to see there, right? So next, come to know what is the chapter name, What Makes Me Indian. भी कौन सी ऐसी चीज है, कौन सी ऐसी बात है इंडिया में जिसने उसको इंडियन बना दिया. The popular writer. This is the story all about popular writer of Ruskin Bond. अब Ruskin Bond ने अपनी ही लाइफ के बारे में यहाँ पर क्या बताया कि वो ऐसी कौन सी बात है, which is that thing in India which bound him to stay in India. Okay, what was the attachment towards India? Even having the parents British, okay, means his parents were British. His parents were British, but he lived in India most of his life. Means देखो उसके parents जो थे वो British थे, but British थे. Bond has British parents. उसके parents को क्या थे? Britishers थे. But he was lived most of his life in India. India में वो रहा है. And now also he is living in Mussoorie, Himachal Pradesh in India, right? In this essay he talks about what makes him Indian. Means in the whole chapter, in this whole chapter he will just tell you that what is that great thing of India which bound him to stay there and to become Indian. Okay, so the very first we will discuss here the word meanings. First is worried myself to distraction. Worried myself to distraction means became so worried that I was unable to think clearly. Means became so worried, मैं बहुत ज्यादा worried हो गया था. I was unable, मैं नहीं सोच पा रहा था clearly कि क्या करे क्या ना करे. And this word is belong to the job offer which he got from Hong Kong. Hong Kong से उनके पास एक offer आया था जिसको लेकर के वो बहुत worried हो जाते हैं that what to do, accept the order or reject the offer, right? Next is there paranoid. Paranoid means very suspicious or afraid. अब यहाँ पर बहुत डर जाता है, suspicious भी होता है, उसको शक भी होता है भी क्या करें. He was doubtful that what to do about that. Nordic means North European. Nordic means North European and fair color, tall होना, golden haired and blue eyed person are known as Nordic. ये Nordic कौन होते हैं? वो person होते हैं जिनका color fair होता है, जो tall होते हैं, golden hair होते हैं और इनकी blue eyes होती हैं, right? Next is red Indian. Red Indian means a Native American. Native American means who is living in America, who belong to America, right? And titles means gives the right. Gives the right means किसी को कोई हक देना, कोई right देना कुछ काम करने का. Revert means go back, भी वापस जाना. Revert means go back, वापस जाना. And Timur the Lame means a Turkish ruler who invaded India in 1398. Means ये जो है वो Turkish ruler था, एक ऐसा king था, एक ruler था जिसने rule किया, जिसने राज किया India के ऊपर. Who invaded, जिसने attack किया था India पे 1398 में. Okay, so let's come to the chapter. What is given here? There are many among us who given the opportunity to leave India. हम में से यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग हैं given the opportunity, जिनको opportunity मिलती है to leave India, India छोड़ने की, are only too happy to go. वो बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं, वो बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं वहां पे जाने के लिए. मीन्स एज समबडी विल गेट द अपॉर्चुनिटी टू गो टू फॉरेन, इमीडिएटली दे विल बी रेडी टू लीव इंडियन, गो टू फॉरेन. एम आई राइट? मीन्स अगर किसी को अपॉर्चुनिटी मिलते कि भी आपको फॉरेन में जॉब मिल गई बहुत अच्छी और कई लैक्स में आपको जो जॉब मिल रही है, तो इमीडिएटली वो इंडिया को छोड़ने के लिए रेडी हो जाते हैं. तो इसी बात पे इनको बहुत ऑब्जेक्शन होता है दैट व्हाई द पीपल आर लीविंग द कंट्री, दे आर जस्ट फॉरगेटिंग द ब्यूटी ऑफ इंडिया, व्हाई दे आर लीविंग India. But whenever I have had the chance to go away, but जब भी मुझे कोई चांस मिला यहां से जाने का, I have held back.
कोई ऐसी चीज थी जिसने मुझको यहाँ पर बांध के रखा, बाउंड किया, जिस चीज ने मुझे यहाँ पर अटैच्ड करके रखा, कोई ऐसी चीज थी इस देश में, और समथिंग हैज हेल्ड मी बैक, और या कुछ तो चीज, कुछ खास बात तो है यहाँ पे जिस चीज ने उसको यहाँ पर बांध कर रखा, बाउंड करके रखा. What is that? वो क्या चीज है? Has such a hold on me, जिसने मेरे ऊपर ऐसे hold करके रखा, but leaves other free to go where they will. But जो दूसरे थे वो बहुत free थे जाने के लिए, वो सोच भी नहीं रहे थे एक बार दोबारा भी कि वो इंडिया छोड़ के जा क्यों रहे हैं. Sometimes never to return, और कभी कभी तो जो गया वो वापस नहीं आया. Many years ago, बहुत साल पहले, I was offered, मुझे एक ऑफर मिला. क्या ऑफर मिला? A well paid job, एक बहुत अच्छी जॉब जिसमें बहुत अच्छा रिटर्न, बहुत अच्छी सैलरी उनको मिलने वाली थी, एट अ मैगजीन इन हांगकांग. हांगकांग के अंदर उनको मैगजीन में एक काम मिला जिसमें उनको बहुत अच्छी पे मिलने वाली थी. आई थॉट अबाउट इट फॉर वीक्स, उसने कई हफ्तों तक इसके बारे में सोचा. वर्ड माई सेल्फ टू डिस्ट्रैक्शन, और वो इतना सोचता रहा, उसने सोचा, बट क्लियरली ही वॉज अनेबल टू थिंक, बट वो क्लियरली नहीं सोच पाए भी वट टू डू देयर अबाउट इट, राइट. एंड फाइनली विद अ ग्रेट साई ऑफ रिलीफ, और फाइनली उसने जो है एक राहत की सांस ली. टर्न इट डाउन, जब इसने इसके लिए मना कर दिया. टर्न इट डाउन में जब इसने इसके लिए रिफ्यूज कर दिया, इस ऑफर को लेकर के उसने मना कर दिया, राइट. माय फ्रेंड थॉट आई वाज क्रेजी, अब उसके फ्रेंड्स ने क्या सोचा? दैट ही वाज अ सिली, ही वाज क्रेजी, ही वाज फुलिश. दे स्टिल डू, और वो अब भी ऐसे ही सोचते कि वो तो पागल है, फुलिश है, जब उसको इतनी अच्छी ऑफर मिली, और इवन उसके पेरेंट्स भी ब्रिटिश हैं, तो ब्रिटिशर्स हैं, तो क्यों नहीं उसने अच्छी सी इतनी ऑफर को उसने ठुकरा दिया. दैट्स व्हाई दे वर थिंकिंग दैट दिस रस्किन बॉन्ड पर्सन इज वेरी सिली, ही इज वेरी क्रेजी, ओके. एंड ही दे आर थिंकिंग द सेम नाउ ऑल्सो. स्टिल डू मीन्स वो अब भी ऐसे ही सोचते हैं, क्योंकि उनको लगता था कि देखो उनके तो पेरेंट्स ऑलरेडी सेटल है वहां पे, उसके तो पेरेंट्स ही वहां से बिलोंग करते, तो वो क्यों नहीं जाते, इतने वो क्यों लीव कर रहा है यहाँ पे, ठीक है. लेकिन उनका क्या था, उनका इंटरेस्ट ही नहीं था फॉरेन कंट्री में. मोस्ट ऑफ देम वुड हैव जंप्ड एट अ कंपेरेबल ऑफर, मोस्ट ऑफ द देम, बहुत से उनमें से जंप्ड, मतलब खुशी के मारे उछल पड़ते हैं जब भी उनको कंपेरेबल मीन्स इस तरह का, लाइक इट, इस तरह का ऑफर उनको मिलता था, तो खुशी के मारे भी उछल पड़ते. इवन इफ इट हैड मीन्ट स्पेंडिंग द रोल, इवन इफ, मतलब जबकि इसका मीनिंग क्या है, क्या मीनिंग है कि वो क्या करेंगे, अपने रेस्ट का मोस्ट ऑफ द पार्ट वो है, उनको अपनी कंट्री से दूर रहना पड़ेगा. और कैसी कंट्री? पाम फ्रिंग्ड कोस्ट, मतलब ऐसी कंट्री जहां पर पाम के ट्री या फिर जहां पर ताड़ के पेड़ जो होते हैं, ट्रीज होते हैं, वो सी कोस्ट के आसपास लगे होते हैं ना, जैसे कि सी कोस्ट होता है समुद्र के किनारे के आसपास, क्या होते हैं कि पाम के ट्रीज लगे होते हैं, ताड़ के पेड़ होते हैं, और उनको देखकर बहुत अच्छा सीन उनको याद आता है. कहते इतनी ब्यूटी थिंग को, इतनी ब्यूटीफुल प्लेस को छोड़ करके, इतनी अच्छी सुंदरता को छोड़ के उनको अपने देश से दूर रहना पड़ेगा, बट स्टिल दे वॉन्टेड टू लीव इंडिया. और एंड अदर थिंग also, other beautiful thing is there, pine clad mountains. Pine clad means pine के जो trees थे, उनसे clad means crowned. Crowned means उनसे सजे हुए. Crowned means clad means सजे हुए. Pine के जो trees हैं, उनसे सजे हुए जो mountains हैं इस land पे हमारे India में, उन चीजों को छोड़ना पड़ेगा, तब भी वो इन चीजों को मतलब नहीं value दे रहे कि देखो कितनी सुंदर, कितनी beauty है हमारे India के अंदर, तब भी वो इस चीज को छोड़ करके foreign country में कुछ थोड़े से ज्यादा पैसों के लिए वो निकल जाते. मीन्स दे आर जस्ट इग्नोरिंग द ब्यूटी ऑफ इंडिया. मैनी फ्रेंड्स हैव इंडीड गोन अवे, बहुत से फ्रेंड्स जा चुके हैं. नेवर टू रिटर्न, कभी वापिस नहीं आए. एक्सेप्ट परहैप्स टू गेट मैरी, शायद कभी सिर्फ शादी करने के लिए आए होंगे. वेरी क्विकली, बहुत जल्दी में वो भी की, और उसके बाद वहां से आर ऑफ अगेन, दोबारा फिर यहाँ से चले गए. डोंट दे फील होमसिक, आई वंडर. होमसिक मीन्स उनको कभी भी अपने कंट्री की, अपने घर की याद नहीं आती, कभी वो इन चीजों को रिमेम्बर ही नहीं करते. मैं बहुत हैरान हूँ इन चीजों को सुन करके और देख करके. I'm almost paranoid. I'm almost paranoid means suspicious है, वो afraid है, वो डर है, उसको doubt है इन चीजों के बारे में. At the thought कि जो लोग ऐसा सोचते हैं, of going away, दूर जाने की जो सोचते हैं, and then being unable, और फिर वो वापिस नहीं आना चाहते और ना ही आने के वो लायक होते हैं, ना वो आना चाहते हैं वापिस अपनी कंट्री में. This almost happened to me, और ये ऐसा एक बार मेरे साथ भी हुआ. When as a boy, जब मैं एक बच्चा था, एक लड़का था, एक छोटा सा बच्चा था,
from? I went to England. वो England गया. Longed to return to India. बहुत लंबा time हो गया. वापस नहीं आ सका. But did not have money. क्यों नहीं आ सका? Because he had no money. उसके पास पैसे नहीं बचे थे. For the passes. वहाँ से आने के लिए. For two years. दो साल तक उसने पता क्या किया? उसने I worked and slaved like a miser. उसने बिल्कुल कंजूसों की तरह काम किया. उसने कंजूसों की तरह क्यों किया? Miss miser क्यों था? Because he was saving money whatever he was earning from the work. He did work here just like a slave. उसने एक बिल्कुल servants की तरह, नौकरों की तरह वहाँ पे काम किया 2 years तक. Then he collected money. फिर उसने पैसे collect किए. Something I have never done since. जैसा कि मैंने उससे पहले कभी भी नहीं किया था. Until I had enough to bring me home. और तब तक वो इस काम को करता रहा जब तक उसके पास enough money नहीं होगी अपने जो country है, अपने जो home है, जहाँ पे country है, कहाँ पे India में वो वापिस आ सके. Parents और sibling जो sister वो यहाँ पर नहीं रहते थे. And home और ऐसा घर था इंडिया में was not a parent, जहाँ पर उसके parents नहीं थे, उसके brothers नहीं थे, उसके sisters नहीं थे. Means to say उसके family का कोई member यहाँ इंडिया में नहीं था. He just wanted to live in India. वो इंडिया में रहना चाहता था बट उसके पेरेंट्स, उसके सिस्टर, उसके जो ब्रदर्स थे, दे डोंट वॉन्ट टू लिव इन इंडिया. दे वॉन्टेड टू लिव इन अमेरिका ओनली. वो अमेरिका में ही रहना चाहते थे और वहीं पर वो रहे. बट यहाँ पर जो उसका घर है, he is considering home as India. India is his home. उसने इंडिया को ही अपना होम यहाँ पर बताया है और जिसमें ना तो उसके पेरेंट्स हैं, नॉर ब्रदर और सिस्टर, ना ही कोई ब्रदर और सिस्टर है. दे वर नो लॉन्गर हियर. और वो यहाँ पर ज्यादा टाइम तक रहे भी नहीं. होम For me was India. ये वो घर जहाँ पे मैं और मेरी इंडिया, मतलब वो इंडिया जहाँ पर मेरा घर है. मैं इंडिया को ही अपना घर मानता हूँ. So what is it that keeps me there? तो ऐसी कौन सी बात है जो मुझे यहाँ पर रखती है, जो जिसने मुझे यहाँ पर बाउंड कर रखा है, मतलब बांध के रखा है. ऐसी कौन सी बात है यहाँ पे? By birth. जन्म से ही आई टेक टू क्लोजली. मैं बहुत ज्यादा क्लोजली रहा हूँ, बहुत ज्यादा नजदीक रहा हूँ. आफ्टर नॉर्डिक नॉर्डिक ग्रैंड पेरेंट. उसके नॉर्डिक ग्रैंड पेरेंट्स थे. नॉर्डिक मीन्स क्या होता है? फेयर कलर वाले, टॉल, गोल्डन हेयर और ब्लू आईज वाले जो उसके ग्रैंड पेरेंट्स थे, उनके पास जो है वो बहुत क्लोज यहाँ पर रहा है. टू पास फॉर आ टिपिकल सन. टिपिकल मीन्स एक नॉर्मल सन की तरह ऑफ द सोइल, इस धरती की. मतलब ये जो हमारी भारत की धरती है, जो हमारी इंडिया की सोइल है, जो हमारी इंडिया की जो धरती है, यहाँ पर एक टिपिकल मीन्स एक नॉर्मल, एक सिंपल सन की तरह वो यहाँ पर रहा है अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास. People often ask me. अब लोग हमेशा उससे पूछते हैं, where I hail? वे कहाँ से हूँ मैं? From? कहाँ से हूँ मैं? Hail means कहाँ से है. Where I hail? From? Where I hail from means मैं कहाँ से हूँ? मेरे से पूछते हैं India. I से. मैं कहता हूँ मैं इंडिया से हूँ. But you don't look like an Indian. But तुम तो इंडियन दिखाई नहीं देते. They protest. वो protest करते हुए, अपना बचाव करते हुए क्या कहते हैं कि लेकिन तुम तो इंडियन लगते ही नहीं हो. I'm a red Indian. मैं red Indian हूँ. वो क्या reply करता? I'm red Indian. Red Indian means a native American. कि भाई बेशक मैं अमेरिका से हूँ बट मैं red Indian हूँ. भाई मैं native American हूँ बट मैं रहने वाला अब मैं इंडिया में ही हूँ. इंडिया इज वेयर आई वॉज बोर्न. इंडिया वो जगह है जहाँ पर मैं बोर्न हुआ था, जहाँ पर मेरा बर्थ हुआ था. एंड वेंट टू स्कूल, जहाँ पर मैं स्कूल में गया. ग्रू टू मैनहुड, और मैं एक यंग पर्सन बना. इंडिया वॉज वेयर My father was born. India वो जगह है जहाँ पर मेरे father का birth हुआ. And went to school. वो भी school गए. And worked. उन्होंने काम किया. And died. और वो मर चुके हैं. ठीक है? Surely that entitles. Surely that entitles means. और surely अगर मेरे parents, अगर मेरे father यहाँ से थे और मेरा भी birth यहाँ पे हुआ, तो surely इससे मुझे right मिलता है कि मैं भी India से ही belong करता हूँ. ओके, मी प्लेस इन द इंडिया सन. ठीक है, तो मैं भी जो हूँ इंडिया से ही बिलोंग करता हूँ. इफ इट डजंट, अगर ये ऐसा नहीं है, आई कैन रिवर्ट, मैं भी वापस भी जा सकता हूँ अगर ऐसा नहीं है तो. क्यों? मेरे फादर का बर्थ यहाँ पे हुआ, फिर मेरा भी बर्थ यहाँ पे हुआ, तो मेरा तो यहाँ पे रहना बनता ही है. अगर ऐसा नहीं है तो भी मैं वापस जा सकता हूँ, लेकिन ऐसा है इसलिए मैं वापस यहाँ से नहीं जाऊंगा. आई कैन रिवर्ट, मैं वापस जा सकता हूँ. तो माई मदर्स फैमिली, अब मैं अपनी मदर की फैमिली में भी जा सकता हूँ. एंड मदर फैमिली वॉज लिविंग इन अमेरिका दैट टाइम. एंड गो बैक टू द टाइम ऑफ, मैं वापिस जा सकता हूँ. ठीक है, मैं वापिस जा सकता हूँ. कैसे जा सकता हूँ? या ट्यूमर द लेम. ट्यूमर द लेम मीन्स
कि मैं वापस जा भी सकता हूँ, बट क्या है यहाँ पे कि जो टर्किश थे उन्होंने क्या किया था, रूल किया था यहाँ पर, और क्या किया था, हु इन्वेडेड इंडिया, जिन्होंने इंडिया के ऊपर अटैक किया था, मतलब ये वो कंट्री है। क्या तुम चाहते हो कि मैं ऐसी कंट्री में जाऊं जिसने इंडिया के ऊपर अटैक किया था? भाई मैं वहां पे नहीं जाना चाहता। जिन्होंने इंडिया के ऊपर अटैक किया था 1398 में, तो मैं ऐसी कंट्री में वापस नहीं जाना चाहता। हाउ फार बैक डज वन हैव टू गो इन ऑर्डर टू एस्टैब्लिश वंस इंडियननेस? भाई एक पर्सन हाउ फार, भाई कितने दूर बैक डज वन हैव टू गो इन ऑर्डर टू एस्टैब्लिश? भाई अगर हम सिर्फ अपनी एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, सिर्फ अपने अपने बारे में सोचना चाहते हैं, तो हम कितनी बार, मतलब कितनी बार हम यहाँ से जा सकते हैं? हाउ फार बैक डज वन हैव टू गो, कितनी बार वो वापिस जाएगा इन ऑर्डर टू एस्टैब्लिश करने के लिए वंस इंडियननेस, अपनी भारतीयता को, अपनी इंडियननेस को एस्टैब्लिश करने के लिए कितनी बार कोई कहाँ पे जाएगा? तो मैं तो कहीं नहीं जाऊंगा, मैं तो यहाँ पे इंडिया में ही रहूंगा। इट मस्ट बी द लैंड इटसेल्फ, ये इंडिया की लैंड है, पक्का मुझे श्योर है ये इंडिया की लैंड है, दैट होल्ड्स मी, जिसने मुझे यहाँ पर बाउंड कर रखा है, जिसने मुझे यहाँ पर अपनी ब्यूटी से, अपनी अच्छाई से मुझे यहाँ पर बाउंड किया हुआ है। बट सो मैनी ऑफ माई फेलोज, बट मेरे बहुत से जो फ्रेंड्स हैं इंडियन, हैव बीन बोर्न, वो बोर्न हुए, ठीक है, मतलब यहाँ पे बोर्न हुए, यहाँ पे पैदा हुए, रीबोर्न, वो वापस आए भी और चले भी गए, एंड येट, और फिर भी दे थिंक नथिंग ऑफ लीविंग द लैंड, फिर भी उनकी इस लैंड के साथ कोई अटैचमेंट नहीं है, नथिंग ऑफ लीविंग द लैंड मींस टू से स्टिल दे आर नॉट हैविंग एनी ऑफ द अटैचमेंट विद इंडिया, एंड दे विल लीव द माउंटेन्स फॉर द प्लेन। भाई उनको अगर माउंटेन्स की ब्यूटी देखना छोड़नी पड़ी तो वो छोड़ देंगे सिर्फ प्लेन्स में जाने के लिए। द विलेज, अगर उनको विलेज छोड़ने पड़े सिटी में जाने के लिए तो वो भी वो छोड़ देंगे, ठीक है, देयर कंट्री फॉर अनदर कंट्री, और अगर उनको अपनी कंट्री छोड़ के दूसरी कंट्री में जाना पड़ा तो उसकी कंट्री को भी छोड़ देंगे। मीन्स वो जो पर्सन माउंटेन छोड़ सकते हैं, विलेज छोड़ सकते हैं, वो अपनी कंट्री को भी छोड़ सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, वो अपनी कंट्री भी छोड़ देंगे। एंड इफ अदर कंट्रीज वर अ लिटिल मोर विलिंग, और अगर दूसरी कंट्री थोड़ी सी भी विलिंग होती है टू ओपन देयर डोर्स मींस कुछ अपॉर्चुनिटीज देने के लिए, कुछ ऑफर देने के लिए, वी वुड हैव नो पॉपुलेशन प्रॉब्लम, तो हमें कोई पॉपुलेशन की प्रॉब्लम भी नहीं, क्योंकि इंडिया में पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, तो हमें पॉपुलेशन की प्रॉब्लम नहीं है। अगर हमें कोई कंट्री ऑफर देती है तो मास इमाइग्रेशन, तो बहुत ज्यादा लोग भी यहाँ से माइग्रेट होके वहां पे जा सकते हैं, वुड हैव सॉल्वड इट, और ये अपने आप में ही सॉल्व हो जाएगी ये प्रॉब्लम, क्योंकि यहाँ पर पॉपुलेशन की प्रॉब्लम है ही नहीं। सो मींस टू से बाय सेइंग दिस वन, रस्किन बॉन्ड वांट टू टेल हिज थिंकिंग एंड वांट टू टेल द थिंकिंग ऑफ रेस्ट ऑफ द पीपल हु वेंट इन द फॉरेन कंट्री टू लीव इंडिया, जो इंडिया को छोड़ के जो लोग आउट ऑफ इंडिया गए हैं, फॉरेन कंट्रीज में गए हैं, तो उनके लिए वो ये मैसेज दे रहे कि भी अगर उनका बस चले, वे अपने माउंटेन्स की ब्यूटी को छोड़ सकते हैं, विलेजेस को छोड़ सकते हैं, और तो वो अपनी कंट्री को भी छोड़ देते हैं। ऐसे ऐसे भी लोग जो कंट्री भी छोड़ देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर पॉपुलेशन की तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, तो क्या है कि मास इमाइग्रेशन भी, इमाइग्रेशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे माइग्रेट हो जाना, वहां पे चले जाना, तो यहाँ पर एक जगह को छोड़ के दूसरी जगह पे वो जा सकते हैं, यहाँ पे दूसरी कंट्रीज में, बट इट्स मोर देन द लैंड दैट होल्ड्स मी, लेकिन वो बार बार एक ही बात बोल रहे कि लेकिन ये सिर्फ लैंड ही नहीं, ये लैंड से बहुत ऊपर है इंडिया, जो सिर्फ एक लैंड नहीं है, इंडिया लैंड से भी बहुत ऊपर मायने रखती है, जिसने मुझे यहाँ पर बाउंड करके रखा हुआ है। फॉर इंडिया इज मोर देन अ लैंड, अब इंडिया जो है वो एक लैंड से ज्यादा, वो इसको क्यों बोल रहे बार बार की ज्यादा है, बिकॉज देर इज यूनिवर्सिटी इन डाइवर्सिटी, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मतलब अनेकता में एकता है, यहाँ पे मींस टू मैनी ऑफ द रिलीजन्स आर फाउंड देर, मैनी ऑफ द कास्ट आर फाउंड देर, ओके, एंड मैनी ऑफ द कल्चर्स आर फाउंड देर, ओके, एंड मैनी मोर थिंग्स आर फाउंड इन इंडिया विच मेक इंडिया डिफरेंट देन अदर कंट्रीज, की जैसे क्लाइमेट है, वेदर है, ठीक है, और यहाँ पे जो रीजन है, जो क्रॉप्स हैं, फना है, फ्लोरा है, तो जो भी सारी चीजें हैं इंडिया के अंदर, इतनी चीजें हैं जो एटमोसफेयर सब कुछ, मतलब यहाँ पे इतना डिफरेंट है कि इसको दूसरी कंट्री से डिफरेंट करती है, बट नोबडी इज गिविंग इम्पोर्टेंस टू दिस ब्यूटी, ओनली रस्किन बॉन्ड understood the beauty of India. That's why again and again he's saying that India is more than land. भी India सिर्फ एक land नहीं है, यहाँ पर unity को show करता है India हमेशा।
इज एन एटमोसफेयर, और एक ये इंडिया जो एक एटमोसफेयर, एक ऐसा माहौल, एक ऐसा एटमोसफेयर क्रिएट करता है जिसमें कि डाइवर्सिटी दिखाई देती है, ठीक है, और डाइवर्सिटी में यहाँ पर यूनिटी दिखाई देती है. ओवर थाउजेंड्स ऑफ ईयर, अब कहते हैं कि थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स जो है ऑफ द रेसिस, रेसिस मीन्स यहाँ पर जो कास्ट है, जो कास्टिज्म है, उसके जो थाउजेंड्स ईयर से जो कास्टिज्म चलता रहे, जो रिलीजन्स चलते आ रहे हैं वर्ल्ड में, हैव मिंगल्ड हियर एंड प्रोड्यूस्ड दैट यूनिक. और मिंगल्ड मतलब यहाँ पर जो डिफरेंट काइंड के जो कास्टिज्म है, जो कास्ट से रिलेटेड है, वो यहाँ पर आकर के मिक्स हो गई है, मिंगल्ड हो गए, मिक्सड हो गए हैं, प्रोड्यूस्ड दैट यूनिक. और यहाँ पर एक यूनिटी को शो करते, एक यूनिकनेस को शो करते इंडिया के अंदर, इनडिफाइनेबल. और ऐसे लोगों को, ऐसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी फिनोमिनन मींस ऐसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो इंडियन है उनको डिफाइन करना जो है वो क्या है, बहुत मुश्किल है. मींस वी कांट डिफाइन द पीपल इन वर्ड, सो दे आर नोन एज इनडिफाइनेबल फिनोमिनन. मींस वो जो लोग हैं उनको क्या बोला गया है, वो इतने एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैं कि उनको डिफाइन नहीं किया जा सकता. द इंडियन सो टैरिंग टेरिफाइंग इन अ क्राउड, और यहाँ पर जो इंडियन है वो टेरिफाइंग इन अ क्राउड, वो डर में, वो डरते भी हैं इन क्राउड, क्राउड के अंदर, बिकॉज दे आर नॉट कनिंग, दे आर वेरी काइंड हार्टेड, दे आर वेरी इनोसेंट, सो दे डोंट वॉन्ट टू डिसीव एनीबडी एल्स, दैट्स वाई दे हैव टू टेरिफाई ऑल्सो समटाइम इन द क्राउड एंड हैज टू फॉलो वट एवर द क्राउड इज फॉलोइंग देयर. सो ब्यूटिफुल इन himself, but वो जो beauty है उनके अंदर की, but they are initially very beautiful. Means spiritually जो Indian है उनके अंदर जो बहुत ज्यादा beauty है, means उनकी जो spiritual, उनकी जो spirit है वो बहुत ही kind hearted है, and they are not cunning. वो cunning नहीं है, चालाक नहीं, किसी से धोखा नहीं करते, वो they don't deceive. वो किसी को deceive नहीं करते, किसी को धोखा भी नहीं देते हैं. And oddly enough, I'm one too. और अगर आप उनमें से odd किसी person को देखना चाहते हो तो मैं भी उनमें से एक हूँ. I know that I'm an Indian. मैं जानता हूँ भी, मुझे पता मैं Indian हूँ. As the postman, जैसे कि एक postman होता है, और the पान वाला या फिर पान वाला होता है, और your favorite movie star या फिर favorite movie star होता है. तो यहाँ पे उसने इतने example क्यों लिए? Because postman, पान वाला और movie star ये अपनी job को छोड़ करके country में नहीं, अपनी दूसरी country में नहीं जाने वाले. Means to say, पोस्टमैन यहीं पे जॉब करेगा, पान वाला भी यहीं पे जॉब करेगा, और मूवी स्टार अपनी मूवीज को यहीं पे रह के बनाएगा. मींस टू से कि वो भी अपनी कंट्री को जॉब के लिए नहीं छोड़ने वाले हैं, जैसे कि रस्किन बॉन्ड ने नहीं छोड़ी. रेस डिड नॉट मेक मी एन इंडियन, और ये जो रेस है, जो कास्टिज्म है, जो उसकी कास्ट को लेकर के यहाँ पर इश्यूज हुए, दैट मे नॉट मेक me an Indian, ठीक है. Race didn't make me an Indian. ये जो रेस थी इससे मैं इंडियन नहीं बना, but history did. लेकिन मेरी जो हिस्ट्री थी, जैसे कि मेरे फादर यहीं पे बर्थ हुआ, मेरा यहाँ पे बर्थ हुआ, तो ये जो मेरी हिस्ट्री थी इसने मुझे इंडियन बनाया, ना कि इस रेस ने, ना कि इस कास्ट ने मेरे को इंडियन बनाया. एंड इन द लॉन्ग रन इट्स हिस्ट्री, और लंबे टाइम तक जो है ये हिस्ट्री ही थी, हिस्ट्री ही चलती रही, दैट काउंट्स, जिसने जिसको मैं काउंट करता रहा. एंड इन द लॉन्ग रन मतलब लंबे टाइम तक ये जो हिस्ट्री थी, ये हिस्ट्री ही तो थी, ये हिस्ट्री ही तो है जिसने मुझे यहाँ पर बाउंड करके रखा. एंड रस्किन बॉन्ड इज एंडिंग द स्टोरी ऑफ दिस चैप्टर बाय सेइंग दैट अ लॉन्ग रन इट्स अ हिस्ट्री दैट काउंट्स. मींस ये लॉन्ग रन था, ये बहुत लंबा टाइम था जिसने कि इसकी हिस्ट्री को यहाँ पर, इसको हिस्ट्री के साथ इसको बाउंड रखा. सो दिस इज योर chapter line to line explanation. If you want to watch rest of the second video, second part of question answer, so you will watch the next video, that will be the second part of this one, and you can go to the playlist and watch the rest of the video in the literature part of class 7 to 8.